والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلى كل من دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. سورہ بقرہ کی 245 آیت ہے جس میں اللہ جل جلالہ امن والہ نے اپنے لیے جو کچھ لوگ وقف کرتے ہیں اس کو قرض بتایا ہے. گویا اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ جو لوگ اللہ کے نام پر جو بھی عطا کرتے ہیں وہ میرے پاس قرض ہیں، وہ قرض ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ واپس لوٹا دے گا. گویا اللہ کے پاس بھی جو بھی بندہ مال کی شکل میں یا جائیداد کی شکل میں یا زمین کی شکل میں عطا کرتا ہے، وہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ بطور قرض رکھتا ہے. یہ کہے قرض حسنہ. قرض حسنہ کسے کہتے ہیں؟ اچھی نیت کے ساتھ دیے جانے والا وہ قرض جو ہم نے اللہ کے حوالے کیا. یہ کہتے ہوئے، یہ نیت کرتے ہوئے، یا اللہ یہ قرض ہم حشر میں وصول کریں گے. جب بندہ یہ نیت کرتے ہوئے اللہ کے نام پر عطا کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے نیت کے اعتبار سے اس قرض کو اللہ دوبالا کرتے چلے جاتے ہیں. چنانچہ اللہ فرماتے ہیں فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا، ہم اس کو کئی گنا زیادہ بڑھا دیتے ہیں. فَيُضَاعِفُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا، ہم اس انسان کے لیے اس زمین کو، اس جائیداد کو، اس صدقے کو جو کچھ اس بندے نے اللہ کے نام پر قرض کے طور پر عطا کیا، اللہ اسے کئی گنا زیادہ بڑھا دیتے ہیں. اب کتنا گنا بڑھائیں گے؟ دو اعتبار سے علماء نے اس کی وضاحت فرمائی. یہ کہیں کوئی انسان صدقے جاریہ کے طور پر عطا کیا، ایسی چیز عطا کیا جو ریگولر استعمال ہوتی ہے. ریگولر، عام طور پر یہ کہا جاتا ہے، ارے بھائی ایسی جگہ پر مسجد بناؤ جہاں پر آبادی ہے. اس وقت کیا ہوگا؟ مصلی آتے رہیں گے، جاتے رہیں گے، نماز پڑھتے رہیں گے، گویا مسجد ہمیشہ آباد رہے گی. اور ایسی مسجد جہاں پر مکتب بھی، جہاں پر دعوت و تبلیغ بھی، جہاں پر علماء کرام کا درس بھی، جہاں پر باقاعدہ تمام غریبوں کے لیے امداد کا سلسلہ بھی، ہر اعتبار سے مسجد میں مشورے ہو رہے ہیں، ہو رہے ہیں، ہو رہے ہیں، تو اس کا مطلب کیا؟ آپ نے ایک مسجد کا وقف کرنے کا ارادہ کیا، لیکن اللہ اس مسجد کے ذریعے سے ہزاروں مسجدیں وجود میں لانے کا اللہ تعالیٰ نے نظام بنایا. تو گویا آپ کی وہ مسجد ہزاروں مسجدیں وجود میں لانے کے لیے سبب بنی، تو
तो आपको एक मस्जिद का सवाब नहीं, जितना खैर उस जगह से वजूद में आए हैं वो पूरे खैर का सवाब अल्लाह आपको अता करे। आप हैरान हो जाएंगे, भाई मैंने तो इतना ज्यादा तो दिया नहीं, मैं इतना ज्यादा तो दिया नहीं, मैंने तो दिया एक मस्जिद बनाने के लिए पैसा, लेकिन वो मस्जिद के जरिए से अल्लाह ताला बहुत सारे खैर वजूद में लाए। नतीजा क्या होगा? नतीजा ये होगा आपके फहरिस्त में उलमा भी हैं। आप हैरान हो गए, भाई ये उलमा कौन से, मैंने तो उलमा किसी को बनाया नहीं। आपको कहा जाएगा, जनाब आपने मस्जिद बनाई, उसी मस्जिद में पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला जारी रहा, उसी मस्जिद में ये लोग उलमा बने, उसी मस्जिद में ये लोग हुफाज बने, उसी मस्जिद में ये लोग सुलहा बने, उसी मस्जिद में ये लोग जाकिरीन बने, उसी मस्जिद में ये लोग दाई बने, उसी मस्जिद में ये लोग सखी बने। जो कुछ तुमने एक मस्जिद के लिए अता किया उसके लिए ये सब के सब खैर वजूद में आया है, ये सब खैर तेरे नामे आमाल पर। तो अल्लाह फरमाते हैं यहां तो हम एक मस्जिद का सवाब नहीं देंगे, हजारों। अब यहां पर किसी ने नमाज अदा की, उस नमाजी ने दूसरों को नमाजी बनाया, तीसरे को नमाजी बनाया, हजारों लाखों अरबों खरबों लोग नमाजी बने। नतीजा क्या होगा? आपकी मस्जिद में नमाज पढ़ने वाले 200, लेकिन इन 200 मुसल्लियों ने 2000 मुसल्ली बनाए, 2000 मुसल्ली ने 2 लाख मुसल्ली बनाए। ये सब खाता उस बंदे के नामे आमाल में जिसकी मस्जिद में बैठकर लोग दाई बने। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, वल्लाहु युज़ाइफ़ु, अल्लाह ताला उसको कई गुना ज्यादा, दुगनी, तिगनी, 4 गुनी, 5 गुनी, 10 गुनी, 20 गुनी, 1000 गुनी बनाता चला जाएगा। अज़ाफ़न कसीरा, बेहिसाब कई गुना बढ़ा देगा। दूसरी तशरी क्या है? इखलास। देने वाले ने छुपा कर दिए, देने के बाद बोलता हुआ नहीं फिरा, किसी को नहीं बताया। जैसे बाज़ अल्लाह के बंदे ऐसे भी होते हैं जो मस्जिद की तामीर करा देते हैं, मदरसे की तामीर करा देते हैं, किसी जगह पर इमदाद अपना पहुंचा देते हैं, किसी जगह पर उन्होंने गुरबा की मदद कर दी, फुकरा की मदद कर दी, मोहताजों की मदद कर दी, किसी को नहीं बताया, उसे पता और अल्लाह को पता। लेकिन अल्लाह ताला इखलास के साथ किए जाने वाली चीज का बदला इतना देगा, इतना देगा, इतना देगा कि वो बंदा हैरान हो जाएगा, अरे भाई ये इतना बड़ा बदला कैसे। इसीलिए उलमा फरमाते हैं अल्लाह के यहां गिनती नहीं होगी, अल्लाह के यहां वजन देखा जाएगा। आप भी 10 रुपए दिए, गरीब इंसान भी 10 रुपए दिया, आप 10 रुपए दिए, आपके पास जेब में 1000 रुपए मौजूद हैं, उसमें से 10 आपने दिया। गरीब ने 10 रुपए दिया, उसके पास है ही 50 रुपए। अब अंदाजा लगाइए वो बेचारा 10 रुपए देते वक्त कितनी शर्मिंदगी से दिया होगा कि या अल्लाह मेरे पास इससे ज्यादा कुछ है नहीं, मैं यही जो दे रहा हूं ये मेरे लिए ज्यादा है। वो बेचारा कितना कुबूलियत की दुआ मांगते हुए दिया होगा। एक दूसरा, एक आदमी 10 रुपए उठाकर दे रहा है, उसके पास उसकी कोई वैल्यू नहीं है। जब तेरे पास तेरे पैसे की वैल्यू नहीं है, अल्लाह के पास कैसा वैल्यू होगी भाई? अल्लाह भी यूं कहेगा या अल्लाह इसको कितने नेकियां दिए जाए, 10 नेकियां दे दीजिए बस, इसने 10 रुपए दिए, 10 नेकियां दियो या अल्लाह, इसे कितनी नेकियां दिया जाए, भाई इसे 10,000 नेकियां दीजिए। क्यों? इस बेचारे ने 50 में से 10 निकाले, परसेंटेज 20% निकाल दिया, और आप 5,000 में से 10 रुपए निकाले, परसेंटेज कुछ भी नहीं, 0.0। अब अंदाजा लगाइए, अब वजन इस एतबार से, इसीलिए जब हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु आधा माल लेकर आए तो हुजूर अलैहि सलाम, हालांकि आधा माल बहुत ज्यादा था उमर का, और जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु माल लेकर आए, उनका माल मुख्तसर था,
हजरत उमर का माल ज्यादा था, हजरत सिद्दीक अकबर का माल मुख्तसर था। लोग देख रहे थे भाई उमर तो बहुत ज्यादा लाए हैं, सिद्दीक अकबर बहुत कम लाए हैं। हकीकत हुजूर को पता, उसके अलावा किसी को नहीं मालूम। तो हुजूर अलैहि सल्लतु वसलाम ने इस हकीकत को सहाबा के सामने खोलने के लिए क्या पूछा, उमर क्या छोड़कर आए क्या लेकर आए? कहा हुजूर आधा छोड़कर आया आधा लेकर आया, आधा इतना। पता चला इतना घर में भी है, जितना लाए हैं उतना घर में है। हजरत उमर अबू बकर से पूछा रजी अल्लाह तआला अन्हु से, सिद्दीक तुम बताओ कितना लाए कितना? फरमाया बस अल्लाह रसूल को घर में छोड़ आया, जितना था वो सब कुछ ले आया। परसेंट ये 100% लाए हैं और ये 50% लाए हैं। मिसाल दे रहा हूं मैं, इसी तरह 10 रुपये सबके हैं लेकिन तुम जो 10 रुपये दिए लाखों में, इसने जो 10 दिया दसों में, दसों में 10, सवों में 10, हजारों में 10, लाखों में 10। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस एतबार से आमाल को तोलते हैं। तो मैं ये अर्ज करना चाहता हूं, वक्त तो सब करते हैं लेकिन वक्त करने के बाद उस वक्त की जमीन कितना इस्तेमाल हुई। वक्त करना कमाल नहीं, वक्त करने के बाद वो जमीन इस्तेमाल होना। पैसा तो लोग सब जगह लगाते हैं, तवज्जो से मेरी बात समझना। दुनिया का सबसे ज्यादा हम लोग जो तिजारत में इंटरेस्ट लेते हैं दुनिया की तिजारतों में, वो किसमें? इन्वेस्टमेंट कम हो प्रॉफिट ज्यादा हो, सब लोगों की मेंटेलिटी यही है, इन्वेस्टमेंट कम प्रॉफिट ज्यादा, इन्वेस्टमेंट कम प्रॉफिट ज्यादा। चुनांचे तमाम डुबाने वाले इन्वेस्टमेंट कम बताकर प्रॉफिट ज्यादा बताते हैं और हम सब खुश दीवाने पागलों की तरह पड़ गए पीछे, ये डालो जायदाद बीच को डालो, ये डालो वो डालो, सब डालकर सब। अब उसने क्या किया, आपके पास लिए हुए लाख में उसने बताया 1 लाख में आपको 6,000 मिलेंगे, हम खुश। 6,000 एक बार दिया, दोबारा दिया, सहबारा दिया, चौथे बार दिया, हमारे ही पैसों में रिटर्न कर रहा है, हम इंतहा खुश। और डाल रहे हैं और डाल रहे हैं और डाल रहे हैं और डाल रहे हैं, हिसाब डालते हुए 10 लाख डालो तो 60,000, 20 लाख डाल दिया तो अभी 1,20,000, हिसाब डाल रहे हैं और जो जो हमारे पास पैसे बचे हुए हैं सब ले जाकर डाल रहे और तश्कील भी, तुम्हें भी जरा देखो भाई, तुम्हें भी देखो देखो, अल्हम्दुलिल्लाह आराम से 60,000 रुपये माहाना हमारे अकाउंट में आ जा रही, क्या भी टेंशन नहीं, क्या भी, तुम्हें भी डालो भाई। डालते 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 वो भी हमें उल्लू बनाता रहा बनाता रहा बनाता रहा, जिस वक्त 6-7 महीने हमें मिलते रहे हम और खुश और एतमाद, और डालो और डालो और डालो। नतीजा क्या हुआ, नतीजा क्या हुआ, 6-7-8 महीने के बाद जब उसके पास एक ह्यूज अमाउंट जमा हो गई तो सब लेकर हजम। जजाकल्ला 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 जजाकल्ला। अभी तक भी लोग उस सदमे में है कि नहीं है, कितना बड़ा मजमा, अल्लाह उन सब पर रहम फरमाए। लेकिन धोखेबाज जिंदगी में कभी सुकून नहीं पाएगा, आखिरत में तो उसकी सजा है ही। जरा बराबर भी कर्ज लेकर कोई मर गया अदा नहीं किया, हुजूर अलैहि सलाम उसकी जनाजे की नमाज नहीं पढ़ाते थे। क्यों? हकीकत में तुम डूबे हो, अल्लाह माफ करने वाला, तुम गुनहगार नहीं होंगे। आपने पैसा लगाया, किसी ने आपको डुबा दिया, या हकीकत में वो भी डूब गया, आप भी डूब गए। वो बेचारा भी इन्वेस्टमेंट किया था, आप भी इन्वेस्टमेंट किए थे, दोनों मिलकर फना हो गए, तबाह हो गए, डूब गए, नुकसान के शिकार हो गए, तो आप गुनहगार नहीं। तो आप ये नहीं कह सकते मैं तुमने पैसा दिया ना तो मैं कैसे धोखा देती मुझे। अरे भाई मैं आपका पैसा लिया, मेरा भी पैसा लगाया, मैं भी डूबा आप भी डूबे। मैं उस वक्त गुनहगार होता जब सिर्फ आपको मैं डुबाया हो और मैं अच्छा हूं,
ऐसा तो नहीं हुआ, मेरा पैसा भी डूबा आपका भी डूबा, तो नफा में जिस तरीके से दोनों शरीक, नुकसान में इसी तरह दोनों शरीक। ये शख्स गुनहगार नहीं होगा। अगर कोई इंसान खुद पनपता रहा पनपता रहा पनपता रहा पनपता रहा और आपको धोखा देते हुए झूठे ख्वाब बताता रहा बताता रहा, आप जो ही जमा दिए खूब जमाने के बाद उठाकर भाग गया, उसे अल्लाह नहीं छोड़ेगा। हकीकत तो अल्लाह जानता है। कोई आदमी कह रहा है आकर, नहीं भाई मैं भी डूब गया, आपको भी डुबा दिया, मैं डुबाया नहीं बल्कि आप भी डूब गए मेरे साथ, हम भी डूबेंगे सनम सबको लेके डूबेंगे, जिस कश्ती में मैं सवार था उस कश्ती में आप भी सवार थे, मैं भी डूबा आप भी डूबे, इंशाल्लाह मैं भी कोशिश करूंगा कि मैं अपनी रकम निकालूं और आपको भी रकम पहुंचाऊं। ये कहा और मर गया, इंतकाल हो गया। उस बंदे को की नियत कौन जानता है? अल्लाह जाने वो जाने। खैर मैं अर्ज कर रहा हूं, तो हम लोग आम तौर पर इन्वेस्टमेंट वहां करते हैं जहां पर नफा ज्यादा हो। इसी तरह दीन में जब आप इन्वेस्टमेंट करो तो सबसे पहले यह देखा करो, मैं इन्वेस्टमेंट कहां कर रहा हूं, किस जगह कर रहा हूं। जहां कर रहा हूं वहां पर मेरी इन्वेस्टमेंट ज्यादा इस्तेमाल होगी या नहीं, इस्तेमाल होगी, रिटर्न मुझे क्या मिल रहा है, रिटर्न तो पता चलेगा आखिरत में। आप एक इंसान को हाफिज बना दिए, आलिम बना दिए, मुफ्ती बना दिए, या आपने एक ऐसा इदारा कायम कर दिया, ऐसा इदारा आपने जो कुछ भी आपके पास अमानतें हैं उसी अमानत के जरिए से इदारे का ताउन आपने किया, उस इदारे से एक इंसान निकला जैसे मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब रहमतुल्लाहि अलैह, जिस वक्त हजरत का इस्तकबाल करते हुए मुरादाबाद बुलाया गया, हजरत ने पूछा, सेठ साहब बहुत बड़े सेठ साहब थे उस जमाने में, मर्सिडीज बहुत बड़ी चीज होती थी, तो उस गाड़ी में ले आकर हजरत को उतारा जा रहा है उस जमाने की मर्सिडीज के तबार से, हजरत उतरे, इकराम हुआ, एहसास हुआ, एहतराम हुआ। रात को खलबत में हजरत अपने बिस्तर पर आराम करने वाले थे, सेठ साहब ने, मुफ्ती साहब कोई जरूरत था नहीं है, भाई साहब सेठ साहब एक मिनट, क्या जी आपने मुझे पहचाना? क्या हजरत आपको कौन नहीं पहचानते, आपको तो पूरा हिंदुस्तान पहचानता है, आप तो मुफ्ती आजम है। क्या नहीं नहीं ये बात नहीं पूछ रहा हूं, आपने मुझे पहचाना कि नहीं पहचाना? क्या जी याद है आपको चंद साल पहले आपके पास रात को एक बच्चा आया था, दरवाजा खटखटाया था, 15-20 साल पहले की बात बोल रहा हूँ या 25-30 साल की पहले की बात बोल रहा हूँ, दरवाजा खटखटाया था और आपसे कहा था, सेठ साहब मेरे लिए एक रोटी का इंतजाम कर दे। आपने कहा था, नहीं भाई माफ करना, कोटा मुकम्मल हो गया। क्या हो गया? बदलत बोल दे, नहीं बोल दे, कोटा मुकम्मल हो गया। तो जब मैं मायूस होकर आपके दहलीज से निकला तो किसी घर की काम वाली खातून मेरे उदासी को देखकर मुझसे पूछा था, बेटा तुम्हारे चेहरे पर उदासी कैसी, क्या हुआ आपको? कहा, नहीं माई बात यह है कि एक रोटी का सवाल था, अगर एक रोटी मुझे सुबह और शाम मिल जाती मैं पढ़ लेता, वो मेरी पढ़ाई के लिए ये रोटियां रुकावट बन रही हैं, मैं इसलिए सेठ साहब के पास आया। उन्होंने उजुर कर दिया, कहा नहीं बेटा वो एक रोटी मैं दूंगी, एक रोटी मैं दूंगी। तो वो बिचारी काम करती थी, उसे दो रोटी मिलती थी, दरवाजे पर आकर खड़ी होती थी, उस तालिबे इल्म का इंतजार करती थी, वो तालिबे इल्म सबक के बाद आता, उस माई से रोटी ले लेता और अपना गुजारा, इसी तरह पढ़ाई मुकम्मल। वो जो तालिब इल्म जिसको माँ खिलाती रही खिलाती रही और जिसकी पढ़ाई जिसकी रोटी से मुकम्मल हुई, वो तालिब इल्म मैं ही। तो शेर साहब इतना रोए, इतनी बड़ी रद्दी हो गई। आज तक
तालीमुल इस्लाम दुनिया में जहां जहां पढ़ी जा रही है, वो गरीब बिचारी जिसने हजरत मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब को अपनी रोटी से पढ़ाया, पूरा सवाब में जहां मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब शामिल है, यहां तक के 6 नंबर की तस्हीह भी मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब ने की। 6 नंबर में जो इकरामुल उलमा है, पहले क्या था 14 नंबर इकरामुल उलमा, मौलाना इलिया साहब रहमतुल्लाह से कहा इस इकरामुल उलमा को निकालकर इकरामुल मुस्लिमीन लिखें, वरना लोग उलमा का इकराम करेंगे मुसलमानों का इकराम नहीं करेंगे। इस्लाम मुसलमानों का इकराम करने को कहता है, सिर्फ उलमा को नहीं। जहां पर उलमा की बात है वहां छोटों पर रहम करने को भी इस्लाम ने कहा, बड़ों की कदर करने को इस्लाम ने कहा, तो आप इसको इकरामुल मुस्लिमीन लिखें। तो दुनिया में जितने लोग इकरामुल मुस्लिमीन कह रहे हैं उसका सवाब भी किसको जा रहा है बोलो? मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब को। तो मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब ने इकरामुल मुस्लिमीन का, दुनिया भर में जितने लोग इकरामुल मुस्लिमीन कर रहे हैं उसका भी सवाब किसे जा रहा है? तो बवास्ते मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब के नेकी कहां पहुंच रही है? उस बुढ़िया को जिसने रोटी की इमदाद की। ये सोच असल बात, हमने किसी की इमदाद की, इन्वेस्टमेंट, एक ही रोटी, क्या लगी होगी उस बिचारी का, लेकिन प्रॉफिट कितना, प्रॉफिट कितना, सदाबहार। शायद दुनिया की प्रॉफिट्स में हम ये तसव्वुर भी नहीं कर सकते कितनी प्रॉफिट। इसी तरह हम जिस वक्त किसी की मदद करते हैं, मैं तो कहता हूं भाई सदका करो करो, कौन मना करता है, लेकिन ये सोच कर करो क्या मेरा सदका सदा बहार है? जकात ही दे रहे हैं लेकिन देने की जगह कहां है? ये जगह पर जकात हमने लगाई, लेकिन वो जकात के साथ तो साथ ऐसे सदका जारिया अल्लाह ने उसे बना दिया कि हम तसव्वुर नहीं कर सकते अल्लाह ने उसकी नेकियां कहां से कहां तक पहुंचा दी। इसी को इस आयत में अल्लाह ताला ने इशारा फरमाया कि कौन है जो तुम में से मुझे कर्ज देने वाला। अल्लाह तश्कील कर रहे हैं, तश्कील। लोग पूछते नहीं अल्लाह से मांगो अल्लाह से मांगो अल्लाह से मांगो, तो अल्लाह भी मांग रहा है। जब अल्लाह मांगते हैं इसी बात को कहा था, क्या कहा था कि भाई अल्लाह ताला नऊज़ बिल्ला अब तक तो हुजूर मांगते थे, कौन मांगते थे? हुजूर मांगते थे, लेकिन अब सुनने में आ रहा है मुनाफिकीन ने बैठकर तबसरा किया, मुनाफिकीन ने बैठकर तबसरा किया, क्या तबसरा किया? अरे पहले तो हम लोग ये सुनते थे कि हुजूर गरीब हो गए हैं, लेकिन अब सुनने को आ रहा है कि अल्लाह भी फकीर हो गया है। कौन? अल्लाह। अल्लाह मांग रहा है, कर्ज मांग रहा है, कौन? अल्लाह। तो अल्लाह कर्ज मांग रहा है तो अल्लाह भी गरीब हो गया। तो हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु गुजर रहे थे, कान में आवाज पड़ी अल्लाह को कोई फकीर बोल रहा है। हजरत सिद्दीक अकबर गए, एक घूसा मारा, एक घूसा, कब तभी खाली बाता नहीं, कब तभी हाथा भी चलाना पड़ता, खाली बाता नहीं चलती, और हम लोग हाथा चलाने के वास्ते मशुरा करते हैं। क्या करते हैं? मशुरा करने वाला कभी हाथ चलाता नहीं, हाथ चलाने वाला कभी मशुरा करता है, यह बात याद रख लो। जो मशुरा करता कभी ही नहीं चलाएगा हाथ। मैं कहता हूं अरे भाई तुम्हें पता है ये शकील बिन हनीफ आया है, उसका चेला आया है, कादियानी आया है, गुमराह करने वाला आया है, और तुम बड़े अदब से बात करते हो, और उलमा जिनके अदब फर्ज है उनकी तो हम तौहीन करेंगे, और जिनके अदब, जिनका अदब दीन को ढाना है, दीन को खत्म करना है,
वह ईसा दीन का दुश्मन, उसे हम आराम से बात करेंगे। क्या क्या बोले उस तुम्हें, क्या कर दो जूते मारकर हराम खोर को जहन्नम रसीद करना कराना छोड़कर आराम से गुफ्तगु करते हैं। अब जितने वीडियोस हैं शकील बिन हनीफ के चेलों से गुफ्तगु करते हुए देखिए, सुकून से बात करेंगे। क्या बोले आप, क्या फरमा रहे हैं आप, क्या आप मारे आसो बस नहीं, फिर आप बोलते रहेंगे। यहां पर सिद्दीक अकबर का यह रवैया ये बता रहा है, हर जगह पर नरमी इख्तियार करना बुजदिली है, बेगीरती है, बेहयाई है, बेशर्मी है, बेमुरवती है। वहां पर आप क्या ना करो, सबर एक दे दीजिए। अब वो मुंह में पान लेकर आया उसने हुजूर की खिदमत में, आकर कहने लगा, क्या हजरत तुम्हारे दोस्त थे, हैं देखो। अरे क्या बोले, मैं क्या भी नहीं बोल जा, इन्हों देखे तो आकर गुस्सा मार दिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या अपने दोस्त का मिजाज नहीं मालूम कि मेरा दोस्त कैसा है? तो कहा सिद्दीक अकबर क्यों मारे आप? कहने लगे, हुजूर अल्लाह को ने फकीर बन लिया। अच्छा नौजुबिल्ला, आपने कहा था नहीं नहीं हमें लोग उतने बड़े मतान सब नहीं करते हैं। अच्छा तुम्हारे पास गवाह कौन है? ये दो। अरे भाई छत्रियां के साथ छत्रियां रहते नहीं रहते, हमेशा याद रखो छत्री के साथ छत्री झटा सो। तुम्हें आप बोलो छतरी के साथ वली है, यली के साथ यली, वली के साथ वली। साथी अलग होता है, साथ में बैठना अलग होता है। बस होगा सेल्फी ले लेंगे एक को बताने के वास्ते, हजरत भी मैं भी बहुत क्लोज। क्या क्लोज है? ग्लोव भी नहीं जीतने, कौन सा क्लोज है? सेल्फी ले लिए तो उन्हें कहां से लिया? हजरत बैतुल खला में खलक थे सो वेटिंग में, इन्हें भी बाजू खड़ो हल्लो सेल्फी ले लो, हजरत भी मैं क्लोज है, पीछे देखे तो बैतुल खला कहेगा क्लोज ये नहीं। पूछा, हां सिद्दीक आपके पास कोई गवाह है? कहा नहीं। ये दोनों कह रहे नहीं, खामोखाम इन्होंने मारा। बगैर गवाह के फैसला नहीं किया जा सकता जाहिरी एतबार से। हुजूर को अच्छी तरह पता है सिद्दीक अकबर सिद्दीक है, वो झूठ नहीं बोलेंगे। लेकिन इसके बावजूद हुजूर ने कहा आपके पास गवाह नहीं है, इसलिए कहा भाई जैसा इनो तुझे मारे वैसा तू भी इनको मार। खुश में कई सादे तुम देखोगे मुट्ठी अच्छी तरीके से उसने जमा लिए। थोड़ी ही देर में जरब रसीद होने वाला है। हजरत सिद्दीक अकबर के मुंह पर ऐसा जोर से वह मारने वाला है, तारीख उसे याद रखने वाली। भाई यहां पर जमीन में मशूरा चल रहा है, मामला चल रहा है, फैसला हो रहा है, उधर फौरन अल्लाह ने जिब्रील को उतारा, जिब्रील जाओ, जाकर फौरन सिद्दीक ने जिस वजह से इसको घूंसा मारा वो वजह बताओ और कहो ए मेरे हबीब, अगर दुनिया में सिद्दीक का कोई गवाह नहीं, अल्लाह गवाही देता है। कौन गवाही देता है? चुनाचे सूरह आले इमरान की 180 पर एकवीं आयत नाजिल हुई, لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء। अल्लाह ने उन लोगों की बात सुनी जिन्होंने यूं कही अल्लाह फकीर है और हम मालदार हैं, इसलिए अल्लाह हमसे मांग रहा है, आओ खर्च दियो भाई, खर्च दियो भाई, खर्च दियो भाई, अल्लाह मांग रहा है। سنكتب ما قالوا, जो कुछ उन्होंने कहा वो हम लिख चुके हैं। किरामन कातिबीन उसे नोट कर लिए हैं, उनके नाम आमल में वो बात नोटेड हो चुकी है। ये बात
अल्लाह तआला ने कही। तो मैं अर्ज करना चाहता हूं, अल्लाह के नाम पर जब मांगा जाए, पूछा जाए, तो ऐसे मौके पर हम कभी यूं ना समझेंगे भाई हमसे मांग रहे हैं, अरे तेरी कैसी की तैसी, तू नहीं दिया तो तेरे जैसे अल्लाह ताला किसी और को खड़ा कर देगा। क्या करेगा? किसी और को खड़ा कर देगा। अगर हम दे दिए हम सादतमंद, जैसे कि वो बुढ़िया दे दी, कायनात की नेकियां लूट ली, जिंदगी भर सेठ साहब को अफसोस रहा, अरे भाई इतने तलबा को मैंने खिलाया पिलाया, काश मैं और एक को खिला देता, और एक को खिला देता, और एक को खिला देता, कितना बड़ा सादतमंद मैं हो जाता। लेकिन उस एक से गाफिल हुआ, बहुत खुद खैर से गाफिल हो गया। इसलिए यहां पर अल्लाह पूछ रहे हैं, मन जल्लदी युक्रिदुल्लाह, औकाफ के सिलसिले में बता रहा था, वक्फ भी जो कुछ हमारे अकाबिर ने दिया है कब्रस्तान के नाम पर, मसाजिद के नाम पर, ईदगाहों के नाम पर, दीगर तमाम मुसाफिर खाने के नाम पर जो कुछ दिया, वो क्यों दिया? अल्लाह के नाम पर कर्ज, और अल्लाह के नाम पर जो कर्ज दिया गया है उसकी हिफाजत करना तमाम मुसलमानों पर फर्ज है, तमाम मुसलमानों पर फर्ज है। 24 तारीख को उसी फर्ज का एहसास दिलाने के लिए जोड़ा गया है कि भाई सब इस फर्ज को जानो, तहफ्फुज़े शरीयत, तहफ्फुज़े औकाफ, तहफ्फुज़े औकाफ, वक्फ ये हमारे अकाबरीन का अल्लाह के नाम पर अता करदा है, और उसे बचाना ये हर एक मुसलमानों की जिम्मेदारी। अगर हम नहीं बचाएंगे हमारे बड़ों को क्या मुंह दिखाएंगे? भाई वो देने वाले जिन्होंने अल्लाह के नाम पर दिया, कि अल्लाह का नाम का दिया हुआ हम बचा भी नहीं सकते, वो बचाने के लिए क्या करना? बचाने के लिए इकट्ठा होना, तादाद जमाना, अफराद बताना, मर्द और ख्वातीन को एकजुट होकर एक आवाज उठाना, जिस जो आवाज इंशाअल्लाह कानून के बदलने पर मजबूर कर देगी। इसी को कहा गया है, अल्लाह का दिया हुआ, अल्लाह के नाम पर रखा हुआ, उसे दूसरा कौन छू सकता है बताओ? अल्लाह जल्ला जलालहु अम्मन वालहु ने अपने बाज बंदों को इसके लिए मुंतखब किया, वो जमीन जमीनों की जमीनें उन्होंने वक्फ की। बल्कि आप लोगों को मालूम होनी चाहिए, हमारे कर्नाटक में जितने स्टेट्स औकाफ की जमीन वाले हैं, उन स्टेटों में सबसे ज्यादा जिस स्टेट में, जिन स्टेट्स में औकाफ की जमीनें हैं, उसमें से ये कर्नाटक है, जिसमें 36,000 से लेकर 42,000 प्रॉपर्टियां औकाफ की है। कितने हजार? 36 कितने कितने? 30 पर 6 से लेकर 40 पर 2,000 तक, गिनतियां अलग अलग, कोई कमी पेशी उतनी पर, उसमें औकाफ वाले जिनको बचा सके वो 3200, 3,200 बस, बखिया 100 चले गए, बखिया सब चले गए, हमारे नामों पर नहीं, हमारे पास नहीं। बस स्टैंडें बन गई, हॉस्पिटल्स बन गए, स्कूल्स बन गए, ऑफिसर्स बन गए, कलेक्टर ऑफिस, ये ऑफिस, वो भला बता क्या क्या की बन गए, क्या बने वाला जाने। लेकिन जो है इस वक्त में, मैं तो यूं कहता हूं, औकाफ वालों को चाहिए था जब वक्त के बारे में आवाज उठाए सबसे पहले वो खड़े होते, लेकिन जो हराम खाया हुआ होता है वो कभी हलाल बात नहीं कर सकता, हराम खाया हुआ बुजदिल होता है, शर्मिंदा होता है, कहीं ऐसा ना हो कि बड़ा चोर छोटे चोर की चोरी बता ना दे। इसलिए पूरे स्मॉल चोर्स खामोश हैं, क्या अभी आवाज उठाए बगैर मुस्लिम पर्सन अल्लाह जो उलमा इकराम की जमात है उसने आवाज उठाई
कि हमें औकाफ के सिलसिले में फिक्रमंद होना चाहिए। इसमें तमाम तबकात के लोगों को जोड़कर इकट्ठा होकर आवाज़ उठाने को कही जा रही है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के तरफ से कि ये आवाज़ हुकूमत तक पहुँचानी है, तो इसके लिए सब मेहनत करेंगे इंशाल्लाह। तो सबके इस बात की इत्तला दे रहा हूँ कि 24 तारीख को इंशाल्लाह जौक दर जौक आना है। उससे पहले इंशाल्लाह हमारे इलाके में भी एक पूरे हलके के तबार से एक हंगामी ऐलान होगा। उस ऐलान में औरतों को भी जोड़ना है, मर्दों को भी जोड़ना है, जोड़कर उस सिलसिले में इंशाल्लाह जो बातें आएंगी, जो हिदायत दिए जाएंगे, उस पर हमें अमल करना है। और उसके साथ जैसे मैंने बताया कि हम लोगों पर भी ये बात ज़रूरी है कि हमारे मरने से पहले पहले हम ऐसे काम करके मरें कि हमारे मरने के बाद इंशाल्लाह सिलसिला हमेशा हमेशा के लिए जारी रहे। अल्लाह ताला अमल की तौफीक।